जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, मैं नीलम आपकी होस्ट और दोस्त आप सभी का अपनी किटी गेम्स में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ग्रुप गेम लेके आई हूँ क्योंकि मेरे एक फ्रेंड ने मुझसे रिक्वेस्ट की है, उनको रेन डांस के लिए ग्रुप गेम चाहिए। सो डिम्पल जैन जी, मैं ये आपके लिए ही गेम लेके आई हूँ। बाकी अदर मेंबरों के लिए भी ये गेम है एंड अगर वो रेन डांस नहीं भी कराएं तो भी ये ग्रुप गेम आप अपनी किटी में करवा सकती हैं। ये थोड़ा मस्ती भरा गेम है फ्रेंड्स। इसमें आपको क्या करना है, सभी मेंबर जब आपके रेन में डांस करेंगे, मैंने ये कलर जो लिए हैं वो आपको मेंबरों के अकॉर्डिंग लिए हैं। बाय द वे मैंने इसलिए लिए हैं कि ये सपोज कीजिए ये मेंबर हैं इस तरीके से। बाकी यहाँ पे कलरों का कोई यूज नहीं है एंड हमें कोई प्रॉप आइटम भी नहीं चाहिए। इसमें आपको क्या करना है, जब हमारा रेन में डांस करेंगी मेंबर तब म्यूजिक बजेगा। म्यूजिक बजने के बाद जब म्यूजिक स्टॉप हो जाता है तब आपको बोलना है 5 या आप 4 भी बोल सकती हैं एंड 3 भी बोल सकती हैं एंड 2 भी बोल सकती हैं, जो आप चाहें वो बोल सकती हैं। अब सपोज कीजिए आपने बोले 5 बोले तो सभी मेंबर 5 का ग्रुप बना लेंगी। जैसे कि यहाँ पे मैंने 5 बोले हैं तो ये मेंबर क्या करेंगे, ये 5 इस तरीके से ये 5 का ग्रुप बना लेंगी एंड 3 एंड ये 2 ये भी 5 का ग्रुप बना लेंगे। यहाँ पे 2 मेंबर बच जाते हैं। इस प्रकार ये 2 मेंबर जो बचेंगे वो आउट होंगे एंड आपको ये गेम करने से पहले मेंबरों को बोलना होगा कि अगर हम 5 बोलें तो 5 का ग्रुप बनाना है। 5 के ग्रुप में बनाने में अगर वो 6 रखती है अपने ग्रुप में या 4 रखती है, 3 रखती हैं तो वो ग्रुप पूरा आउट हो जाएगा। सपोज कीजिए हमने 5 कहे हैं और यहाँ पे उन्होंने एक मेंबर और ले लिया, 6 ले लिया, तो यहाँ पे 6 मेंबर पूरे के पूरे आउट हो जाएंगे। इस तरीके से ये गेम खेला जाएगा एंड ये अदर एक बचा है वो भी आउट हो जाएगा। इस तरीके से ये सारे मेंबर आउट हो जाएंगे। अगर हमारे 5 बोलने पर ये 5 बने रहते हैं तो ये मेंबर आउट नहीं होंगे, ये भी मेंबर आउट नहीं होंगे, बट ये 2 मेंबर आउट हो जाएंगे। इस तरीके से आप दोबारा फिर आप रेन डांस कीजिए। रेन डांस करने के बाद जब म्यूजिक स्टॉप हो जाएगा उसके बाद फिर आप बोलिए। जैसे मैंने यहाँ पे ये 2 आउट कर दिया, उसके बाद मैं 5 की जगह 3 बोल देती हूँ। 3 बोल देती हूँ, यहाँ पे वो 3 का ग्रुप बनाएगी। जैसे ये 3 का ग्रुप बन गया, ये 3 का ग्रुप बन गया एंड ये 3 का ग्रुप बन गया, ये 1 बचा है तो ये आउट हो जाएगा। इस प्रकार से ये गेम कराना है। ना एक ज़्यादा होना चाहिए ग्रुप में, ना एक कम होना चाहिए। जितने आपने बोले हैं उतने ही मेंबरों का ग्रुप होना चाहिए, तो वो पास होते जाएंगे एंड अदरवाइज आउट होते जाएंगे। इस प्रकार आप अपनी किटी में गेम कराइए। हाँ फ्रेंड्स, एक बात और कहूँगी मैं, इसमें आपको ध्यान देने वाली बात है कि जैसे यहाँ पे अब ये 3 बचे हैं, 9 बचे हैं, हमारे 9 बचे हैं, तो यहाँ पे आप 3 मत बोलना। आप 3 बोलोगे तो तीनों जगह डिवाइड हो जाएंगे। सो आप दोबारा से खिलाना पड़ेगा। इसलिए आप सपोज कीजिए यहाँ पे 9 है तो या तो आप 4 बोलिए या आप 2 बोलिए। आप 2 बोलेंगी तब भी 2 करके ये इस तरीके से डिवाइड हो जाएंगे एंड 1 बच जाएगा। इस प्रकार एक मेंबर आउट हो जाएगा। इस प्रकार अब यहाँ पे 8 बचे हैं तो आप 2 मत बोलिए, 4 मत बोलिए, यहाँ पे आप 3 बोलिए। 3 बोलेंगे तो 3 के ये 3 ग्रुप बनेंगे और ये 2 आउट हो जाएंगे। इस प्रकार से आपको अलग अलग नंबर हर राउंड में बोलने पड़ेंगे एंड हर राउंड में मेंबर आपके आउट होते जाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर डिम्पल जैन जी, आपको भी मैं बोल रही हूँ कि अगर आपको मेरा गेम पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिए। जय श्री कृष्णा।